नमस्कार दोस्तों, फार्मिंग मैनेजमेंट चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी नई लगातार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। और आज की जो विजिट है वो है बीकानेर से, जो राजस्थान में पड़ता है। और इसका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। जो जर्मन शेफर्ड का प्राइस मांग रहे हैं 5000, फीमेल और मेल का 8000। ये सब डबल कोट के बच्चे हैं, बहुत ही शानदार क्वालिटी है। ये माता पिता की पिक्स भी देख लीजिए।